वीडियो का रुख पता नहीं क्यों खराब आ रहा है। है नहीं आज नहीं, आज उधर से नहीं है, वो पता नहीं क्या वजह है। अरे वन हो गया, वन हो गया। मलिक साहब है। कल का क्या प्रोग्राम है फिर? कल का मेरा तो इस्लामाबाद होटल में मेरी अफ्तारी है बॉस की तरफ से। मैं उधर जा रहा हूँ। कल नहीं आना? आऊँगा, लेट होऊंगा कल से। वो फिर पता क्या, वो साथ वो ऑफिशियल भी हैं, वो ऑफिस के भी लड़के हैं, वो कंपनी के भी हैं। यार ये बहुत लाइट है, ये मेरे ख्याल में रोड पे ही है, ये अंदर नहीं, ग्राउंड के अंदर नहीं। और ये लाइटें थोड़ी नहीं है, इन्होंने 4 8 लाइटें 10 8 लाइटें लगी हुई हैं। और ये वो भी नहीं है, ये मेरे ख्याल से ये 150 वाट की लाइट है। ये लाइट बहुत बड़ी है लाइट। ये कितनी है? 2 4 6 8 लाइटें हैं ये। वेल बैड। मैं खुद बाइक पे चलता हूँ ऑफिस में। वेल बैड, सिंगल हो गया। इनका PTCL वालों का 3-4 महीने से वो दे रहे हैं, मार्च से डबल कर दिया उन्होंने। फ्री पैकेज या MB? नहीं MB उन्होंने डबल कर दिया। मतलब मेरा 25 GB था, उन्होंने बढ़ा के 50 कर दिया है। हाँ। अब आगे कितने का स्टूडेंट पैकेज है? नया पैकेज जो है आगे से मुझे लग रहा है बढ़ा दिया उन्होंने, एक्सटेंड कर दिया। वेल बैड। आगे आ गए भाई। अरे जोर से मार गया, जोर से मार गया। इसको प्लेस करता तो बड़ी आला खेलता। बहुत अच्छा। ये देखना तूने सच तेरे भाई को। नोमी शॉट, आई लव दिस शॉट। यकीन करो बड़ा मजा आता है। ये इसका फ्लिक ग्लास बहुत आला है इसका बहुत रेस्ट ग्लास है इसका। लोग छोड़ देते हैं कि लेग ये जा रहा है, वाइड हो रहा है, इसको खेलो। यार और बाकी मुझे ऑर्डर रख दो, ठीक है। मम्मी ये देख, अनीफ को देख, पीछे नहीं जा रहा, पीछे उसी बॉल पे जा रहा है जो बहुत पीछे गेंद पड़ रहा है। ऐसे खेलनी है तुम्हें आज बारी। ये देख फ्रंट फुट पे, सॉरी। ठीक है, आज मतलब बारी तेरी सही है। आज तेरी बारी सही है। सब अच्छी चल रही है। आज लाइव नहीं है, बस क्या करिए हम। आज तेरी रिक्वायरमेंट तो लाइव नहीं है। शादी से आपका नहीं हुआ? शॉर्ट हो गया, पूरा नहीं लगा, पूरा नहीं लगा।